हेलो फ्रेंड। जैसे कि देख पा रहा, आज मेरे पास आई है हीरो की डुएट। और आज जिस सिचुएशन में गाड़ी मेरे पास आई है, इसके क्लच साइड से बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, एक अलग तरह से नॉइस आ रही है। वो जब साउंड आता है आपको हम गाड़ी को स्टार्ट करके सुना देंगे। कस्टमर का कहना है कि जब भी हम थ्रोटल को इस तरह से टाइट करके खींचते हैं, जब भी गाड़ी को मतलब पिकअप पे देते हैं तो ठीक रहती है। जैसे एक्सीलेटर को डाउन करते हैं एक अजीब से साउंड आती है, खर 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 इस तरह से। यहाँ से पीछे बैक साइड से साउंड आ रहा है, तो इसको ओपन करेंगे। और ओपन करने के बाद आपको कंप्लीट फाइंड आउट करवाएंगे कि इसका गियर बॉक्स का बैरिंग टूट गया या फैन बेल्ट टूट गया, क्लच शू खराब हो गया, क्लच होजिंग खराब हो गया। बहुत से मतलब अभी प्रॉब्लम फाइंड आउट हो नहीं पाया कि कहाँ से एक्चुअल प्रॉब्लम है। बट इसके बैक साइड से बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग का साउंड है, तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। कंप्लीट इसका गियर बॉक्स हो सकता है खुलेगा, व्हील कंप्लीट खोलेंगे और इसके क्लच साइड खोलेंगे। क्लच कवर ओपन करने के बाद कंप्लीट आपको डिटेल में बताएंगे एक्चुअल साउंड कहाँ है। तो सबसे पहले बाइक को स्टार्ट करके, सॉरी स्कूटी को स्टार्ट करके आपको एक्चुअल साउंड सुनाते हैं किस तरह से हमारी स्कूटी जो है इरिटेटिंग साउंड कर रही है। उसके बाद आपको हम प्रॉब्लम तक कंप्लीट ले जाएंगे और वहाँ पे आपको डिटेल में बताएंगे कैसे सॉल्व करना है जब भी आपकी स्कूटी का इस तरह से इरिटेटिंग साउंड करे। कुछ ही नॉर्मल टूल्स की मदद से, इसमें ज़्यादा आपको पुलर वगैरह यूज करने के लिए नहीं, हैमर वगैरह यूज करने के लिए इस तरह से ज़रूरत नहीं पड़ेगा। नॉर्मल 8 mm का टूल्स की मदद से कंप्लीट क्लच कवर ओपन करेंगे, गियर बॉक्स ओपन करेंगे और आपको दिखाएंगे। बट अभी कंफर्म ये नहीं हो पा रहा है कि इसका गियर बॉक्स का बैरिंग टूटा होगा, क्योंकि इसके व्हील सही लग रहे हैं। बट साउंड एक्चुअल कहाँ से होगा उसी को फाइंड आउट करेंगे। चलिए फट से इसके मैग्नेट जो क्लच कवर है इसको ओपन करते हैं और आपको हम फाइनल प्रॉब्लम के पास ले चलते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए फट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए फट से इसके क्लच कवर को ओपन करते हैं। इसको ओपन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे 3 जो 8 mm का बोल्ट है इसको ओपन करेंगे। तो एक यहाँ पे है, ये हमारा क्लच शू का एरिया है। यहाँ पे ये फाइबर का होता है, बाकी इधर मेटल का होता है। तो एक यहाँ पे ये 8 mm का बोल्ट है, और एक यहाँ पे नीचे जो पहले निकाल दिया गया है। तो डस्ट आप देख पा रहे हैं, यही है कि हमारा प्रॉपर कंपनी रिकमेंडेड सर्विस नहीं हो पाता है। ये देखिए डस्ट। चलिए अब इसको अंदर पूरा कंप्लीट खोलते हैं, फिर आगे का प्रोसेस बताएंगे एक्चुअल जो हमारी गाड़ी साउंड कहाँ से कर रही है। तो सारे 8 mm के बोल्ट को हम रिमूव करते हैं। तो दोस्तों सारा बोल्ट ओपन करने के बाद एक इस हॉल में बोल्ट रहता है। जब कंपनी फिटेड रहेगा तो यहाँ पे एक रबर रहेगा। तो जब फर्स्ट टाइम ओपन कीजिएगा तो ये रबर को रिमूव करना पड़ेगा। फिर डायरेक्ट टी जो यहाँ पे 8 mm का है इसको डायरेक्ट अंदर पुश करेंगे, जो हमारा 8 mm बोल्ट के साथ कंप्लीट अटैच हो जाएगा। वहाँ से आप खोल सकते हैं। इस जगह पे डायरेक्ट रहेगा, यहाँ पे ये देखिए अटैच हो गया और ये खुल जाएगा। इसके अंदर भी एक बोल्ट होता है, ये देखिए खुल गया। अब क्लच कवर को बाहर लेना है। तो बाकी सारा बोल्ट सेम रहेगा, बट एक यहाँ पे एक लॉन्ग बोल्ट रहेगा इस जगह पे। तो फ्रेंड क्लच कवर को ओपन कर दिए और आपको अब ये क्लच का शू ओपन करके देखते हैं कहाँ से इशू है। कंप्लीट जब तक ओपन नहीं करेंगे समझ में नहीं आएगा। तो इसको ओपन करने के लिए इस तरह से इसका जो कैंची आता है इसको लगाएंगे, फिर 19 mm का एक स्पिनर की मदद से इसको ओपन करेंगे। सॉरी एंटी क्लॉकवाइज खुलेगा। तो ये खुल गया है।
तो दोस्तों इसके बेंडिक्स ड्राइव को बाहर ले लेते हैं, जो सेल्फ का भी साउंड आता है उसको भी बाहर ले लेते हैं। ये इसका बेंडिक्स ड्राइव का कवर है और ये इसका बेंडिक्स ड्राइव। देखिए एक जरा सा लुब्रिकेट नहीं हुआ कब से, सब एकदम ख़त्म है। सारी चीज़ों को लुब्रिकेट करेंगे और असेंबल करेंगे। और एक्चुअल जो इसका प्रॉब्लम था साउंड का, ये क्लच हॉजिंग ख़राब है तो इसको रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। ये हॉजिंग बदल देंगे, साउंड ख़त्म हो जाएगा। यही पूरा घिस रहा है क्लच शू में। तो फैन बेल्ट सही है, यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसको भी रिप्लेस कर देंगे क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा इसके अंदर स्क्रैचेस हैं। ये देखिए किस तरह से पूरा कट कट सा पड़ गया है। तो क्लच हॉजिंग डालना पड़ेगा और क्लच शू सही है, क्लच शू चलेगा, क्लच शू सही है। तो यही होता है साउंड का रीज़न, क्लच हॉजिंग ख़राब है, इसका क्लच हॉजिंग रिप्लेसमेंट करेंगे। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जब भी आपके क्लच सेट साउंड हो तो आप यही सब चीज़ों को चेक करें। ये देखिए इसका बैरिंग वगैरह प्रॉपर है, बैरिंग से इशू नहीं है, सिर्फ इसका यही चीज़ चेंज करेंगे ठीक हो जाएगा।